तो वेलकम टू एसआर टेलीकॉम दोस्तों। जैसे कि मैंने बताया था, ये छत्तीसगढ़ का पहला एकमात्र ऐसा हैवी इंस्टीट्यूट है जहाँ पर मोबाइल रिपेयरिंग का काम आपको पूरी तरीके से सिखाया जाता है मात्र 25 डेज़ में दोस्तों। कई लोग बोलते हैं कि 25 डेज़ में क्या पॉसिबल है, तो मैं बोलता हूँ हाँ दोस्तों, ये आपकी मेहनत पे ये डिपेंड करता है दोस्तों कि आप ये कर सकते हैं या नहीं। तो दोस्तों ये 25 दिन का क्लास है हमारा, जो मोबाइल रिपेयरिंग का कराया जाता है। दुर्ग छत्तीसगढ़ बस स्टैंड पे है दोस्तों ये इंस्टीट्यूट। और ये भी बता देता हूँ दोस्तों, हमारे यहाँ मोबाइल रिपेयर के लिए भी आते हैं, जो कि हम स्टूडेंट से रिपेयर करवाते भी हैं और उसे फाइंड आउट भी करवाते हैं दोस्तों। जिसमें हमारा 10 से 12 रोज़ का हार्डवेयर की क्लास रहती है, उसके बाद 5 रोज़ सॉफ्टवेयर की क्लास रहती है और उसके बाद में 5 रोज़ EMC की क्लास रहती है दोस्तों। तो ये बेसिक टू एडवांस की कोर्स है दोस्तों। अगर आप मोबाइल फील्ड में अपना नाम करना चाहते हैं या इसमें अपनी करियर बनाना चाहते हैं तो दोस्तों नीचे लिखे हुए टैग नंबर पे दोस्तों, जो नीचे टैग लाइन चल रही है उस पर जो नंबर लिखा है दोस्तों, उस पर कॉल करके सीधे हमें कॉल करें दोस्तों। फ़ोन करके उस नंबर पे कॉल करके सीधे हमें आप फ़ोन कर सकते हैं, फ़ोन करके और क्लास की जानकारी ले सकते हैं दोस्तों। मेरे यहाँ जो भी मोबाइल आते हैं दोस्तों, मैं उसे लाइव बताता हूँ दोस्तों। जैसे कि कोई मोबाइल में अगर फ़ॉल्ट आया दोस्तों, तो मैं उसे लाइव करके बताऊँगा दोस्तों आपको। ऐसा नहीं कि मेरा रटा रूट आया या मैंने पहले से रट लिया है और आपको बता रहा हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं दोस्तों। सीधे सीधे सिंपल बताऊँगा दोस्तों। जैसे कि मेरे पास में आज एक मोबाइल आया हुआ है, सैमसंग का सेट है दोस्तों। इसमें ऑडियो की दिक्कत है दोस्तों, ऑडियो इन द सेंस ईयर वॉल्यूम की दिक्कत है दोस्तों। इसमें ईयर का आवाज़ नहीं आता दोस्तों, कान से आवाज़ नहीं आता दोस्तों, ठीक है। कान से आवाज़ नहीं आता दोस्तों और माइक से आवाज़ जाती नहीं है दोस्तों। तो ये सैमसंग का सेट है, चलो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें सिम लगा के भी चेक कराता हूँ आपको। सारी चीज़ चेक कराने के बाद में फिर आपको इसको प्रॉब्लम बताता हूँ दोस्तों, क्या है कैसा है, ये सारी चीज़ें हम एक करके देखते जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों ये हमारा सेट चालू हो गया है। तो दोस्तों इसमें मैं पहले साउंड सुनता हूँ। 198 सिम 2 लाउड स्पीकर में दोस्तों, जैसे कि आप सुन रहे होंगे रिंगर फटी हुई है इसकी आवाज़ आ रही है दोस्तों। लेकिन वही दोस्तों मैं ईयर पे करता हूँ दोस्तों, कान पे करता हूँ तो देखो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही दोस्तों। शायद आपको सुनाई दे ना दे, इसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही दोस्तों। उसी तरीके से हमारी माइक की भी आवाज़ इसमें जाती नहीं है दोस्तों। तो ये सैमसंग का सेट है दोस्तों। मॉडल नंबर मैं दिखा देता हूँ आपको, A50 है दोस्तों, सैमसंग A50। हम इसे आज देखते हैं दोस्तों क्या समस्या है इसमें। तो सबसे पहले मैं इसकी सिम बाहर निकाल लेता हूँ दोस्तों। इसकी एम्पलीफायर से आवाज़ आ रही है ना, इसका मतलब ये है कि इसकी एम्पली IC जो है वो ओके है दोस्तों। और नहीं आ रही है तो सिर्फ ऑडियो में दोस्तों, मतलब ईयर स्पीकर में कोडेक में दिक्कत है दोस्तों। इसका कहने का मतलब ये है। मैं इसके डायग्राम के मदद से दोस्तों, डायग्राम की सहायता से अपन इसको बनाएंगे दोस्तों, ताकि अपने को इधर उधर ना होना पड़े। सैमसंग A50 A505F। तो दोस्तों सबसे पहले जैसे कि हमारा सेट आता है दोस्तों, जैसे इसमें स्पीकर की दिक्कत है दोस्तों, तो सबसे पहले अपन लाइन चेक करते हैं दोस्तों। इसकी स्पीकर की लाइन को देखेंगे, ये रही दोस्तों इसकी स्पीकर की लाइन। अब इसकी स्पीकर पे देखेंगे दोस्तों, इस पर GR आ रही कि नहीं आ रही दोस्तों। तो दोस्तों इसकी एक तरफ भी GR आ रही है और दूसरे पॉइंट में भी GR आ रही है दोस्तों। इसका मतलब लाइन इसका ओके है दोस्तों, कहीं पर से शॉर्ट वॉट कुछ भी नहीं है दोस्तों। ये देखें, ये पहली लगी हुई कॉइल है दोस्तों, ठीक है, और ये दूसरी लगी हुई कॉइल है। तो दोस्तों IC की रिक्वायरमेंट मैं पूरी करता हूँ दोस्तों। देखते जाइए कि मैं क्या क्या रिक्वायरमेंट पूरी कर रहा हूँ दोस्तों। सबसे पहले हमारी इसमें वोल्टेजेस आती है दोस्तों, जो कि होती है हमारी VDD कोडेक की लाइन दोस्तों। कोड की लाइन जो होती है, कोडेक की लाइन दोस्तों। इसमें ICओं के नाम है दोस्तों, जैसे कि साउंड IC होती है, हम सोचते हैं साउंड IC दोस्तों। तो अभी के जो लेटेस्ट जो मोबाइल आते हैं दोस्तों एंड्रॉयड में दोस्तों, उसमें ईयर के लिए अलग देता है दोस्तों, वॉइस के लिए अलग देता है, और गाने बजाने के लिए दोस्तों, गाना जो बजता है उसके लिए एम्पलीफायर IC अलग होती है दोस्तों। मैं दोनों अभी यहाँ पर बताऊँगा मैं। तो सबसे पहले दोस्तों ये वाली रिक्वायरमेंट को देख लेते हैं कि कैपेसिटर यहाँ पर कहाँ पर लगा हुआ है दोस्तों। ये लंबी वाली कैपेसिटर है जो यहाँ पर दिख रही है, ये रही दोस्तों वो कैपेसिटर। यहाँ पर भी कोई भी सप्लाई नहीं आ रही दोस्तों, बिल्कुल भी नहीं आ रही है, ठीक है दोस्तों। अब उसके जस्ट बगल में देख लेते हैं अपन, उसके बगल वाले में दे रहा है क्या, ये भी देख लेते हैं दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो ये बगल में लगी हुई कैपेसिटर दोस्तों, यहाँ पर भी अपन चेक कर लेते हैं इसमें सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही दोस्तों। तो यहाँ पर भी इसकी IC की रिक्वायरमेंट पूरी हो रही कि नहीं हो रही दोस्तों। ये यहाँ पर भी दोस्तों, यहाँ पर भी कुछ भी नहीं आ रहा है दोस्तों, यहाँ पर भी कोई भी वोल्टेजेस नहीं बन रहे हैं दोस्तों। अब अपन आगे की इसकी रिक्वायरमेंट को देखते हैं दोस्तों। तो मेरे टेक्नीशियन भाई ये देखते जाइए, यहाँ पर एक कॉइल लगा हुआ है,
इस कॉइल को मैं डायग्राम की मदद से देखता हूँ दोस्तों। तो ये डायग्राम की मदद से यहाँ पर बना हुआ है दोस्तों, ये लगा हुआ है कॉइल। दोस्तों ये अपन हॉट टेस्ट कर रहे हैं। हॉट टेस्ट कैसे किया जाता है, कब किया जाता है, ये सीखने से ही पता चलता है दोस्तों। यहाँ पर हॉट टेस्ट में देखो, यहाँ पर कॉइल में भी कुछ भी सप्लाई नहीं बन रही है, जबकि यहाँ पर 3.3 वोल्ट बनने चाहिए थे, जो कि बिल्कुल भी नहीं बन रही है। अब यहाँ पर अपन कैपेसिटर को भी देख लेते हैं दोस्तों, कहीं ये कैपेसिटर में तो नहीं आ रहा है। तो दोस्तों ये कैपेसिटर में भी कोई वोल्टेजेस नहीं बन रहे हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों। तो अब उसके बाद में ये दूसरी रिक्वायरमेंट है। ये पहली रिक्वायरमेंट थी दोस्तों जो यहाँ पर मैंने दिखाया है, यहाँ पर नोबेल ल्यूम लिखा है, वोल्ट लिखा हुआ है जो। अब ये दूसरी रिक्वायर्ड हमने VDD कोडेक की 3.3 की जो कॉइल लगी हुई दोस्तों, एल करके लिखा हुआ है, वहाँ पर हमने चेक किया, वहाँ पर भी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, रिक्वायर्ड नहीं हुई दोस्तों, यहाँ पर कोई भी सप्लाई नहीं बनी दोस्तों। ठीक है। अब यहाँ पर आ जाता हूँ मैं कि 1.8 और 1.8 दो ठो सप्लाई आई हुई है दोस्तों, इसको अपन चेक करते हैं। तो ये 1.8 कौन से कैपेसिटर में आएगा दोस्तों, ये भी अपन चेक कर लेते हैं। तो ये रहा दोस्तों वो कैपेसिटर। इस कैपेसिटर पे अब अपन चेक कर लेते हैं दोस्तों। तो ये कैपेसिटर कहाँ पे लगा हुआ है, जस्ट दो रेजिस्टेंस के नीचे लगा हुआ है दोस्तों। ये दो रेजिस्टेंस और ये रहा कैपेसिटर दोस्तों। ठीक है। ये कैपेसिटर पे भी कोई सप्लाई नहीं है दोस्तों, कोई भी वोल्टेजेस नहीं बन रहे हैं यहाँ पर भी, जबकि यहाँ पर भी बनने चाहिए थे। ठीक है दोस्तों। कैपेसिटर C901, तो दोस्तों यहाँ पर ये बन रहे हैं 901 पे बन रहे हैं। कैपेसिटर 6091 पे दोस्तों यहाँ पर 1.8 बन रहे हैं दोस्तों। लेकिन जस्ट यहीं पर दोस्तों 6090 जो लगी हुई है दोस्तों, यहाँ पर भी ये वोल्टेजेस आने चाहिए थे दोस्तों। तो यहाँ पर भी ये वोल्टेजेस बन रहे हैं दोस्तों। इसका मतलब ये है दोस्तों, हमारी जो ये वाली लाइन है दोस्तों, ये दोस्तों ये हमारी ओके हैं, और ये कट मट है दोस्तों। ये दोनों जगह भी सप्लाई नहीं आ रही है दोस्तों। ठीक है। रेड कलर मार्कर नहीं दिख रहा है दोस्तों ने, तो कोई बात नहीं, अपन ब्लू से भी पढ़ सकते हैं। ये रही दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल भी सप्लाई नहीं आ रही है दोस्तों। ठीक है। यहाँ पर, और ये दोस्तों ओके हैं। ठीक है। अब ये वाले को चेक करते हैं दोस्तों हम। ये मैं बिल्कुल अपने से रटा हुआ नहीं बता रहा हूँ दोस्तों, डायग्राम की मदद से चलते जा रहा हूँ मैं। और जो इसको देख के, जो हमारे टेक्नीशियन भाई अगर वो देख के आगे काम करे तो उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा, ऐसा मुझे लगता है दोस्तों। उसके बाद में दूसरा है वो कोडेक VDD की लाइन जो है 1.8 की, तो ये लगी हुई है कैपेसिटर। अब ये कैपेसिटर कहाँ पे लगी हुई है दोस्तों, तो ये लगी हुई है दोस्तों इसके IC की जस्ट बगल में लगी हुई है दोस्तों, है ना। तो इसे हम चेक करते हैं दोस्तों, ये रिक्वायर्ड पूरी कर रही है कि नहीं कर रही है, ये देखते हैं दोस्तों। तो ये लगा हुआ है ये कैपेसिटर, आई थिंक आपको टीवी में दिख रहा होगा। ठीक है दोस्तों, ये रहा हो कैपेसिटर। तो दोस्तों यहाँ पर तो कुछ भी नहीं बता रहा है अभी फ़िलहाल दोस्तों। यहाँ पर भी आ रहा है दोस्तों, सॉरी वो ग्राउंड की लाइन थी दोस्तों। यहाँ पर भी ये 1.8 आ रहा है बिल्कुल। ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पर हो गया C60515 था दोस्तों। अब यहाँ पर 51 भी लगा हुआ है दोस्तों, इसको भी अपन चेक कर लेते हैं। जस्ट बगल में लगा हुआ है इसके, ये यहाँ से यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर भी आ रही बिल्कुल सप्लाई, मतलब ये लाइन बिल्कुल ओके है, और इस पर सप्लाई पूरी आ रही है, मतलब वोल्टेजेस पूरे आ रहे हैं दोस्तों। तो मैं इसको ओके लिखता हूँ दोस्तों। ये ओके है दोस्तों। ठीक है। नहीं है तो ये 2 पे दोस्तों। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये 2 रिक्वायर्ड पूरी हो गई दोस्तों इसकी। 1.8 की जो VREG की लाइन है जिसको हम VREG बोलते हैं, उसकी लाइन तो ये हो गई दोस्तों। अब यहाँ पर आया है दोस्तों 2.7 वोल्ट है दोस्तों, VDD ईयर माइक की लाइन है दोस्तों ये। तो यहाँ पर तो कुछ कंपोनेंट लगे दिख नहीं रहे हैं दोस्तों, ये IC के अंदर ही गई, ये सीधे सीधे इसको अपन देख लेते हैं। ठीक है दोस्तों। उसके बाद में और कौन सी वोल्टेजेस आई हुई है यहाँ पर दोस्तों, ये SCL की लाइन आई हुई है और SDA की लाइन आई हुई है दोस्तों।
तो ये HDA और HCL दोस्तों इसमें हम देखते हैं कोई कंपोनेंट लगी हुई है क्या, देख लेते हैं दोस्तों, 2 मिनट लगेगा। ठीक है, कि कुछ लगी हुई है क्या, अगर लगी होगी तो अपन उसे चेक कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर रजिस्टर लगा हुआ है, तो ये दोनों रजिस्टर पर अपन देखते हैं कि 1.8 आ रही है क्या। ठीक है, तो ये लगी हुई है दोस्तों रजिस्टर, तो मैं इसे चेक कर लेता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों ये रही वो रजिस्टर। दोस्तों इसमें भी HDA की लाइन आ रही है, और उसके बाद में है R4038 दोस्तों, 4038 है। तो दोस्तों ये R04 ये जस्ट बगल में लगी हुई है दोस्तों यहाँ पर भी। तो दोस्तों यहाँ पर भी बिल्कुल सप्लाई आ रही है, और दोनों तरफ रेजिस्टेंस में जैसे कि आती है दोस्तों बिल्कुल वैसे ही आ रही है दोस्तों, दोनों तरफ वोल्टेजेस बन रही है दोस्तों। तो मैं इसको HD और HCL की लाइन भी बना देता हूँ इसमें। तो दोस्तों मैं यहाँ पर बना देता हूँ इसको HDA HCL। ठीक है दोस्तों, 1.8 दोस्तों। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है दोस्तों, उसके बाद में कोडेक की लाइन गई हुई है दोस्तों। ठीक है, यहाँ पर भी एक रेजिस्टेंस लगा देता हूँ, और एक कोडेक की लाइन है दोस्तों R। ठीक है दोस्तों, तो ये भी हमारा पॉइंट बिल्कुल ओके है दोस्तों, ओके, और ये ओके दोस्तों। अब दोस्तों ये सारी रिक्वायरमेंट इसकी पूरी हो गई, सभी ओके बता रहा है दोस्तों, उसके बावजूद भी साउंड नहीं आ रही है हमारे उसमें। तो दोस्तों हम इसको देखते हैं कि क्या है। दोस्तों इसकी रिक्वायरमेंट तो पूरी हो गई, पूरी है ना। तो दोस्तों ये हमारी पूरी हो गई, ये सारी रिक्वायरमेंट हमने पूरी कर दी। तो और कोई लगी हुई है क्या इसमें, कोडेक की लाइन हो गई दोस्तों। VDD कोडेक की एक और रेजिस्टेंस लगी हुई है दोस्तों, ये रेजिस्टेंस हम देख लेते हैं दोस्तों। ये रेजिस्टेंस ओपन है, आई थिंक रेड कलर पे है दोस्तों, इसको भी अपन देख लेते हैं दोस्तों, इस पर भी क्या सप्लाई है। एक रेजिस्टेंस और लगी है, VDD 1.8 की लाइन है ये, इसे भी देख लेते हैं दोस्तों अपन। तो ये रही दोस्तों वो रेजिस्टेंस दोस्तों, इस पर भी 1.8 बन रहा है, तो नो डाउट यहाँ पर भी 1.8 बिल्कुल आ गया दोस्तों। अब और कुछ है क्या दोस्तों, ये 3.3 की वोल्टेज यहाँ पर और है, VDD कोडेक की जो लो लाइन है दोस्तों, ये भी और है दोस्तों। तो अपन इसे भी चेक कर लेते हैं दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है दोस्तों, रेजिस्टेंस यहाँ पर चेक कर लेते हैं। ये रहा हमारे डायग्राम में हमको दिख रहा है, और ये बिल्कुल दोस्तों ये रहा वो रेजिस्टेंस दोस्तों। यहाँ पर भी कोई भी सप्लाई बिल्कुल भी नहीं आ रही है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर भी कुछ भी नहीं है। अब उसके जस्ट बगल में देखो दोस्तों, यहाँ पर 1.8 और लगा हुआ है दोस्तों। ठीक है, तो ये 1.8 को भी अपन देख लेते हैं दोस्तों, क्या है कैसा है। तो दोस्तों यहाँ पर भी 1.8 बिल्कुल आ रहा है, 100% आ रहा है दोस्तों। ये नो कनेक्शन है दोस्तों, यहाँ पर कोई भी कनेक्शन नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो ये सारी रिक्वायरमेंट 1.8 की तो पूरी कंप्लीट हो रही है दोस्तों, नहीं बन रही है तो यहाँ पर सिर्फ 3.3 दोस्तों। अब ये 3.3 वोल्ट की जो दोस्तों जो सप्लाई है, ये कहाँ जा रही है अपन ढूंढते हैं कि ये आ कहाँ से रही है, इसको 3.3 मिल कहाँ से रहा है। तो दोस्तों अपन यहाँ पर डबल क्लिक किया दोस्तों मैंने, और इसे आगे बढ़ाया, तो ये जितने जगह पहले कोडेक VDD लिखा होगा दोस्तों वहाँ तक पहुँचाएगा। उसके बाद में देखो दोस्तों यहाँ पर हमको पहुँचा दिया ये आगे पे। ठीक है दोस्तों, ये VDD की लाइन है दोस्तों, जो हमको यहाँ पर पहुँचा दिया 3.3 वोल्ट की दोस्तों। मिनिमम सेंस करके आता है 2.8 से 3.3 वोल्ट तक यहाँ पर आता है, डिफ़ॉल्ट सेंसर के हिसाब से लगा हुआ है दोस्तों। यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है, जो कि मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ आपको डायग्राम की स्क्रीन पे दोस्तों। अब ये दोस्तों यहाँ पर IC का नाम तो कहीं पर बता नहीं रहा है दोस्तों, तो ये कौन सा सेक्शन है, जर्नल प्री पावर का सेक्शन है दोस्तों। ये यहाँ पर कहीं ना कहीं पर तो IC होगी ही होगी, आई थिंक। ये पावर सिस्टम है दोस्तों, इसका पावर सिस्टम है दोस्तों, और देखते हैं और सब है।
देखो बक पावर भी यहीं पर से दोस्तों, इसी आईसी से बक पावर भी बना हुआ है ना, पावर सिस्टम से ही बक पावर भी बना हुआ है दोस्तों। ये लगी हुई दोस्तों आईसी, ये रही दोस्तों आईसी। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर देखते हैं कि U5000 कौन सी आईसी है दोस्तों। तो दोस्तों ये हमारी U5000 ये रही दोस्तों पावर की आईसी, जैसे आपको दिख रही होगी। तो दोस्तों यहाँ से वो सारे वोल्टेजेस बनते हैं दोस्तों। अब दोस्तों ये तो ठीक है कि हमारे सारे वोल्टेजेस यहीं से बनते हैं दोस्तों, लेकिन हमने अभी इसमें हॉट टेस्ट किया है दोस्तों, अभी हमें इसे कोल्ड टेस्ट करना बाकी है दोस्तों कि यहाँ पर वोल्टेजेस बन क्यों नहीं रहे। मे भी हो सकता है शॉर्ट भी हो, कुछ भी हो सकता है दोस्तों। तो अब हम इसमें कोल्ड टेस्ट करेंगे दोस्तों, सबसे पहले कोल्ड टेस्ट करके देखते हैं। ठीक है, तो कमान कम विथ मी दोस्तों। अब मैं इसे बैटरी से निकाल देता हूँ दोस्तों। अब सबसे पहले मैं डायोड और बजर मोड पे ले गया दोस्तों। अब हॉट टेस्ट और कोल्ड टेस्ट कैसे करते हैं तो हमारे यहाँ जो सीखे हुए जो स्टूडेंट है वो देख लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर लगा हुआ जो हमारा कैपेसिटर है दोस्तों 3.3 के वो उसमें ये रहा सी हमारा C6088 पे। तो इसमें दोस्तों हम सबसे पहले चेक करते हैं कि इसमें GR आ रही है कि नहीं आ रही दोस्तों। ओह दोस्तों ये तो दोनों तरफ बीप मार रहा है, मतलब कि ये लाइन शॉर्ट है दोस्तों। तो ये बहुत अच्छा है दोस्तों, यहाँ पर अगर दोनों तरफ बीप मार रहा है दोस्तों। मैं एक डीसी मशीन को शॉर्ट किलर कैसे बनाते हैं दोस्तों, इस मशीन इसी में मैं बताता हूँ दोस्तों। देखो यहाँ पर दोनों तरफ दोस्तों ये बिल्कुल मैं यहाँ पर कनेक्ट कर रहा हूँ, तो शायद आपको दिख रहा हो स्क्रीन पे। देखिए दोस्तों ये जो कैप्स है दोस्तों ये यहाँ पर लगा हुआ है, ये देखिए दोस्तों ये कोडेक आईसी है दोस्तों। ठीक है, ये कोडेक आईसी को ये सप्लाई करता है दोस्तों, सारी पावर सिस्टम है दोस्तों। यही जो हमने अभी आईसी डायग्राम में देखा था ना, ये वही पावर सिस्टम है दोस्तों। यहीं से सप्लाई बनने शुरू होती हैं S537 दोस्तों। यहीं से बक कॉइल के लिए भी लाइन बक वोल्टेजेस भी इसी से बनते हैं दोस्तों। अभी बक वोल्टेजेस वगैरह क्या होते हैं दोस्तों क्लास करने पे ही पता चलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने देख रहा हूँ तो यहाँ पर बिल्कुल शॉर्ट बता रहा है दोस्तों, ये एक हो गया। अब आ जाते हैं दोस्तों यहाँ पर क्या है C6045 जस्ट इसके ऊपर में लगा हुआ है दोस्तों। और दोस्तों ये भी शॉर्ट है, मतलब ये मान के चलिए दोस्तों जो VDD कोडेक की जो 3.3 की जो लाइन है दोस्तों वो ऑलमोस्ट पूरी शॉर्ट है दोस्तों, पूरी की पूरी लाइन शॉर्ट है। जो ये जो लाइन है दोस्तों ये SHORT शॉर्ट है दोस्तों, तो ये भी शॉर्ट होगी। ठीक है दोस्तों, मैंने शॉर्ट में लिख दिया है SHART ठीक है दोस्तों। तो ये दोनों लाइन शॉर्ट है दोस्तों हमारी। ठीक है, अब मैं इसे शॉर्ट किलर कैसे बनाते हैं आज अपन देखेंगे दोस्तों। इसको मैं रोसिन अप्लाई करके दोस्तों इसकी शॉर्टिंग हटाऊंगा। ये हुआ दोस्तों। तो दोस्तों दो ही जगह लगा हुआ है हमारा, दो ही जगह मतलब हमारे 3.3 वोल्टेजेस बन रहे हैं दोस्तों। यहाँ पर 3.3 वोल्टेजेस जो है सिर्फ दो ही जगह आ रहे हैं दोस्तों, इसके अलावा कहीं पर भी नहीं आ रहा है। ठीक है, और यही लाइन हमारी शॉर्ट है दोस्तों। तो कमान दोस्तों, अब मदरबोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं। तो दोस्तों जैसे ही मैं बताया था C6088 दोस्तों ये लगा हुआ है। तो दोस्तों हमारा एक कैपेसिटर जो है वो शॉर्ट है दोस्तों। आपने देखा दोस्तों कितनी आसानी से हमने इसे निकाल दिया। देखते जाइए दोस्तों।
अभी सब कैपेसिटर को अपन हटाते हैं दोस्तों और हटा के इसे चेक करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों मैंने ये सेट ऑन कर लिया। अब डायग्राम की मदद से दोस्तों अपन देखते हैं यहाँ पर वोल्टेजेस बने कि नहीं बने दोस्तों। ठीक है दोस्तों, सॉरी, आई होप दोस्तों आपको दिख रहा होगा। मैं डीसी मशीन बंद कर देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, आई थिंक मैं और दिखाता हूँ दोस्तों पास से कि हमारे यहाँ पर वोल्टेजेस बने कि नहीं बने दोस्तों। मैंने वो फ्लड उल्टा पुल्टा रखा करके दोस्तों ये बन रहा है ना, करके वो माइनस दिखा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, ये हमारी वोल्टेजेस बन गई दोस्तों। ना ही हमें आईसी रिमूव करने की ज़रूरत पड़ी दोस्तों, ना ही हमें कुछ और करने की ज़रूरत पड़ी दोस्तों। जर्नली होता क्या दोस्तों, साउंड की दिक्कत आती है तो लोग कोडेक ऐसे ही उठाते हैं हमारे टेक्नीशियन भाई और धड़ाम से चेंज कर देते हैं। कुछ शॉप वाले जो होते हैं वो भी उठाते हैं दोस्तों, धड़ाम से चेंज कर देते हैं। लेकिन दोस्तों केयरफुली आप डायग्राम बिल्कुल अच्छे से रीड करिए दोस्तों। आपको रीड करने नहीं आ रहा हो दोस्तों तो ज्वाइन करें हमारा इंस्टीट्यूट, जहाँ पर हार्डवेयर की क्लास अलग से भी कराई जाती है दोस्तों। ऐसा नहीं सबको कंबाइंड एक साथ कराया जा सकता है, ऐसा नहीं है। आप अलग से भी हार्डवेयर की 10 से 12 रोज की क्लास आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप उसमें डायग्राम रीड करना, आईसी निकालना, लगाना, ये सब सीख सकते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो मैं इस मदरबोर्ड को वॉश करता हूँ दोस्तों। वॉश करके इसको फिट करता हूँ। फिट करके इसमें ईयर वॉल्यूम आई कि नहीं आई ये चेक करते हैं दोस्तों। हल्का सा मैं ब्लोअर मार देता हूँ इसमें। तो दोस्तों हमारा जो यहाँ पर से कैपेसिटर लगा हुआ था दोस्तों, वो हम देख लेते हैं। यहाँ पर ये रहा कैपेसिटर सी। तो दोस्तों ये लगा हुआ था कैपेसिटर हमारा एलडीओ की 40 नंबर की लाइन है दोस्तों। ये एलडीओ की लाइन है जो कि सीधे सीधे यहाँ से जाती है दोस्तों, और यहाँ से जाने के बाद में सीधे सीधे PMI IC पे चला जाता है दोस्तों। ये हमारा PMI IC है दोस्तों, जिसको नाम दिया गया है U5000 दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मैं जर्नली एक छोटा सा डायग्राम टाइप का बना दे रहा हूँ जिससे कि शायद आपको समझ में आ सके दोस्तों। ये जो लाइन है दोस्तों, ये हमारी गई हुई है यहाँ पर से होते हुए ऐसे जाते हुए बिल्कुल दोस्तों, ये आ गई दोस्तों। यहाँ पर हमारी IC है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, जो कि यहाँ पर LDO की लाइन आई हुई है। LDO 3.3 वोल्ट दोस्तों। ये जो हमारी है पावर IC है दोस्तों, पावर IC दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये पावर IC है दोस्तों, पावर IC, जो कि यहाँ से भी ये बिल्कुल ऐसा बन के गया हुआ है दोस्तों। ये रहा दोस्तों इस तरीके से दोस्तों। अब जैसे यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा हुआ है दोस्तों, ये रहा वो कैपेसिटर दोस्तों। ठीक है दोस्तों, यही कैपेसिटर जो था दोस्तों हमारा डैमेज था दोस्तों, ये कैपेसिटर दोस्तों। अब एक कैपेसिटर की वजह से यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं बन रहा था दोस्तों। अब ये हम मिटा देते हैं दोस्तों। यहाँ पर हमारा 3.3 ओके हो गया दोस्तों।
ठीक है दोस्तों। अब हम इसे चेक करते हैं दोस्तों, मदरबोर्ड पे लगा के, बोर्ड पे अपने उसमें कंप्लीट लगा के, सेट पे लगा के हम इसे चेक करते हैं दोस्तों। ये वोल्टेज एलडीओ की लाइन है दोस्तों। दोस्तों एक चीज़ बताना चाहूँगा मैं, कभी भी आप डीसी मशीन को अगर शॉर्ट किलर बना रहे हैं दोस्तों, तो ये चीज़ अच्छे से याद रखना दोस्तों कि आपको उसको कहाँ पर यूज़ करना है ना। ऐसा नहीं कहीं पर भी दे दिए, पता चल रहा बक लाइन में आपने दे दिए दोस्तों, तो आपका वो साइड बचा कुचा भी ख़राब कर सकता है। तो आप कभी भी दोस्तों आप डीसी को अगर कहीं आप पावर किलर बना रहे हैं दोस्तों या शॉर्ट किलर बना रहे हैं, तो बी केयरफुली, बगैर गाइडेंस के ना करें। क्योंकि बक कॉइलों पे दोस्तों जो वोल्टेजेस जाती हैं वो अलग अलग वैल्यू के होते हैं दोस्तों, उसको क्लास करने पे ही सीखा जा सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं स्पीकर पे सुनना चाहूँगा इसे। दोस्तों ये चालू हो गया स्पीकर में, लाउड स्पीकर में। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर शायद आपको सुनाई दे रहा होगा, मैं धीरे से सुना रहा हूँ। ईयर भी वॉल्यूम चालू हो गया दोस्तों इसका, तो ये बिल्कुल चालू हो गया दोस्तों। तो ये हमारा जॉब डन हुआ दोस्तों। थैंक्स फॉर वाचिंग दोस्तों। आप इस तरीके का काम सीखने के लिए दोस्तों और इस तरीके का वीडियो और जानकारी लेने के लिए दोस्तों हमें नीचे कमेंट्स करें, और कमेंट्स करके दोस्तों हमें लाइक एंड सब्सक्राइब करें दोस्तों।